यूं आ रही होती है कहीं कल मैंने फयाज को देखा। फयाज जो है शरबी तेज चला रहे थे। वो जो समंदर में स्पीड बोट नहीं चल रही होती, ये दोनों नाले में चला रहे थे। गोद में सर इतनी प्यारी मुझे इतनी बड़ी भी हो गई है, देख सकते हैं आप सब। कल मेरी गोद